खांसी के साथ बलगम में खून दिखता है, ये कोई मामूली बात नहीं है। ये आपके शरीर के अंदर किसी गंभीर समस्या का संकेत हो सकता है। बलगम में खून आना फेफड़ों की गंभीर बीमारियों का पहला लक्षण हो सकता है, जैसे टीबी या कैंसर। इसे नजरअंदाज करना जानलेवा साबित हो सकता है। आज हम जानेंगे कि इसके पीछे कौन कौन सी 5 खतरनाक बीमारियां छुपी हो सकती हैं। तो चलिए जानते हैं कब आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। भारत में खांसी के साथ खून आने का सबसे आम कारण है टीबी। यह बीमारी फेफड़ों के टिश्यू को नष्ट कर देती है, जिससे बलगम में खून आ सकता है। लगातार 2 हफ्ते से ज्यादा खांसी, रात में पसीना, वजन कम होना और हल्का बुखार ये टीबी के क्लासिक लक्षण हैं। टीबी हवा से फैलती है, इसलिए वॉक्स सही समय पर इलाज से टीबी पूरी तरह ठीक हो सकती है। देरी आपकी और आपके परिवार की सेहत के लिए खतरनाक हो सकती है। फेफड़ों का कैंसर, खासकर धूम्रपान करने वालों के लिए खतरनाक। खांसी में खून आना, महीनों तक न ठीक होने वाली खांसी, सांस फूलना, सीने में दर्द और वजन घटना, ये इसके संकेत हैं। ट्यूमर फेफड़ों की रक्त वाहिकाओं को नुकसान पहुंचाता है, जिससे खून आ सकता है। स्मोकिंग करने वालों को यह लक्षण बिल्कुल नजरअंदाज नहीं करने चाहिए। हर दिन की देरी कैंसर को बढ़ने का मौका देती है। तुरंत डॉक्टर से मिलें। समय रहते इलाज ही बचाव है। क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस में फेफड़ों की नलियों में सूजन आ जाती है, खासकर स्मोकर्स में। लगातार खांसी और गाढ़ा बलगम इसका लक्षण है। बार बार खांसी से नाजुक रक्त वाहिकाएं फट सकती हैं, जिससे बलगम में खून आ सकता है। इसे स्मोकर्स कफ भी कहते हैं, लेकिन इसे हल्के में न लें। इलाज न कराने पर यह फेफड़ों को स्थायी नुकसान पहुंचा सकता है। लंबे समय से खांसी और खून दिखे तो तुरंत मेडिकल सलाह लें। न्यूमोनिया किसी भी उम्र में हो सकता है। यह फेफड़ों का इन्फेक्शन है। तेज बुखार, ठंड लगना, हरे या खून वाले बलगम के साथ खांसी, ये इसके लक्षण हैं। इन्फेक्शन से फेफड़ों की रक्त वाहिकाएं डैमेज हो जाती हैं, जिससे खून आ सकता है। बच्चों, बुजुर्गों और कमजोर इम्यूनिटी वालों के लिए यह ज्यादा खतरनाक है। ऐसे लक्षण दिखें तो तुरंत डॉक्टर से इलाज शुरू कराएं। देरी से इन्फेक्शन जानलेवा हो सकता है। या कभी कभी बलगम में खून आने का कारण फेफड़ों में चोट या रक्त वाहिकाओं की समस्या भी हो सकती है। एक्सीडेंट, छाती पर चोट या मेडिकल प्रोसीजर के बाद भी ऐसा हो सकता है। पल्मोनरी एम्बोलिज्म, खून का थक्का फेफड़ों में फंसना, भी एक गंभीर कारण है। कुछ ऑटोइम्यून बीमारियां your Dao's Dao Uri and so Kurt and different right. बलगम में खून आना एक गंभीर चेतावनी है, इसे कभी नजरअंदाज न करें। टीबी, कैंसर, ब्रोंकाइटिस, न्यूमोनिया या चोट, कारण कोई भी हो, सही समय पर एक्शन लें। लक्षण दिखें तो तुरंत डॉक्टर से मिलें, खुद इलाज न करें। आपकी जागरूकता ही आपकी सबसे बड़ी ताकत है। ये जानकारी किसी की ना की जमा छुप सकती है। अपने अनुभव कमेंट में बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें।